وہ سارے اندر آ گئے، تقریباً 22 کے قریب افراد تھے. تو آتے ہی سب سے پہلے انہوں نے جو ہے وہ پسٹل تان لیا. تو وہاں جو میرا بھائی ہے درمیان والا میرے سے جو چھوٹا ہے، وہ اپنے کمرے میں اپنی مسز کے ساتھ سویا ہوا تھا، دو اس کی چھوٹی بچیاں ہیں، اس کے کمرے میں انٹر ہوئے ہیں. اور انٹر ہو کے جو ہے اس کو کہتے ہیں چلو بھائی، اور چھوٹی سسٹر جو ہے ان سے بدتمیزی کی انہوں نے، اور انہوں نے جا کے اس کو یہی کہا کہ یہ پاکستان ہے اور یہ ہمارے محافظ ہیں. وہیں گاؤں کی حدود سے اور نکلتے ہی مجھے مارنا شروع کر دیا. ہر 10 منٹ بعد مجھے کال کرتے تھے اور پیچھے سے اس کو مارتے تھے. وہ مجھے یہی کہتا تھا بھائی یہ مجھے مار رہے ہیں اور مجھے مار دیں گے اور آپ ان کو پاسورڈ دے دیں. اور تیسری گاڑی میں جب ڈالا تو پھر مجھے وہ لے کے کینٹ میں چلے گئے. اس کے بعد میرے کپڑے اتار دیے انہوں نے. کپڑے اتارنے کے بعد وہ جو چھتر ہوتا تھانے والا، وہ تو جب مجھے پڑا آئیڈیا ہوا، ایک میرے رائٹ سائڈ پہ کھڑا ہو گیا اور ایک میری لیفٹ سائڈ پہ کھڑا ہو گیا. ایک ادھر سے مارتا تھا اور ایک ادھر سے مارتا تھا. اور مجھے واٹس ایپ پہ جو ہے وہ بار بار کہتے تھے کہ پاسورڈ، آپ نے ایک شادی کی خبر بریک کی تھی. میں نے کہا جی دیٹس آل اوور دا سوشل میڈیا، میں نے وہ تھوڑی بریک کی ہے. تو لوگوں نے تو شادی کے کارڈ بھی ایون لگائے ہوئے ہیں. تو کہتے نہیں، وہ سب سے پہلے تم نے دی تھی 10-12 دن پہلے. اتنی دیر میں ایک ان میں سے بندہ بولا کہ اس کی چمڑی اتار دو. پانی پھینک کے دو اور مجھے چھتر مارے انہوں نے، پھر کرنٹ لگایا. کرنٹ لگانے کے بعد وہ کہتا ہے پھر وہ جو ہوتا ہے نا پلکر جسے آپ بال اکھاڑتے ہیں، وہ کہتا ہے میری ٹانگوں سے جو ہے نا وہ بال اکھاڑتے رہے. وہ کہتا ہے اگر وہ پاسیبل نہیں ہے تو پھر یہ آپ کا بھائی بھی آج نہیں بچتا. مجھے کہتے ہیں کہ پچھلے ایک ہفتے کی ساری ٹویٹس ڈیلیٹ کر دیں. میں نے کہا جی صرف ایک ہفتے کی؟ کہتے ہیں صرف ایک ہفتے کی. پھر میں نے ایک ہفتے کی جو ہے ٹویٹس ڈیلیٹ کر دی. السلام علیکم ناظرین، آپ سے اسد اور پی کے دیکھ رہے ہیں، سوراب برکت آپ سے مخاطب ہے. پاکستان کے سوشل میڈیا پر کچھ تصویریں آتی ہیں اور تصویریں پتہ نہیں ہم دکھا سکیں گے یا نہیں، لیکن ایک نوجوان ہے اور اس کی چمڑی بالکل ادھیڑی گئی ہے، یعنی لتر مار مار کر اس نوجوان کی چمڑی ادھیڑی گئی ہے. جیسم چٹھا صاحب ہیں، یہ کینیڈا میں، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ ان کے بھائی اور ان کے گھر کے اوپر دعویٰ بولا ہے اداروں نے. یہ ایک بڑی خوفناک کہانی ہے. جیسم صاحب سے پوچھتے ہیں. سر ویری مچ ویلکم، کیا حال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ آپ سنائیں، ٹھیک ہیں، خیریت سے سوراب بھائی؟ سر ہم تو ٹھیک ہیں، لیکن جو چیزیں آپ نے سوشل میڈیا پر شیئر کی ہیں وہ انتہائی خوفناک ہیں. یہ بتائیں کہ یہ رات 2 بجے اصل میں ہوا کیا؟ یہ ایکچولی میں تو یہاں پہ اپنے کلینک پہ تھا اور مجھے کال آئی میرے کزن کی کہ گھر پہ ریڈ ہوا ہے. اور تقریباً کوئی 5 سے 6 کے قریب ویگو ڈالے تھے اور 2 پولیس کی گاڑیاں تھیں اور ایک کار تھی سیول، آئی ڈونٹ نو وہ ظاہر ہے انہیں کی ہوگی. اور ویسے میرے گھر کا جو گاؤں میں اسٹرکچر ہے جہاں پہ ہم رہتے ہیں، وہاں پہ آپ انٹر نہیں ہو سکتے، لیکن وہ گیٹ کے اوپر تھوڑی سی اسپیس جو ہے نا وہ باقی ہے. تو وہاں سے ایک بندہ جو ہے وہ اندر چڑھا اور چڑھ کے اس نے اندر سے گیٹ کھولا اور گیٹ کھول کے پھر وہ سارے اندر آ گئے. تقریباً 22 کے قریب افراد تھے، 21-22 کے قریب جو ہیں وہ بندے تھے. اور صحن میں جو ہیں وہ میری والدہ سوئی ہوئی تھی اور ساتھ ہی میری سسٹر تھی. تو آتے ہی سب سے پہلے انہوں نے جو ہے وہ پسٹل تان لیا. تو والدہ جو ہے وہ گھبرا کے اٹھ پڑی کہ یہ کیا ہوا ہے. اور کیونکہ پہلے وہ آپ کو پتا بھائی کا مرڈر ہوا ہوا تھا، سو ان کو لگا کہ شاید وہ آگے ہیں، انہوں نے آگے کو دوبارہ اٹیک کر دیا. اور بہرحال اس کے بعد پھر وہ امی کو تو انہوں نے کچھ نہیں کہا اور وہ چلے گئے چھوٹے بھائی کے کمرے کی طرف. تو چھوٹا بھائی میرا جو ہے وہ معذور ہے، پیرالائزڈ ہے بچپن سے ہی. تو اس کے کمرے کی لائٹ آن ہوتی ہے، وہاں پہ چلے گئے اور جا کے اس پہ پستول تان لیا اور اس کو کہتے ہیں چلو بھائی. تو اس نے کہا کہاں چلنا ہے، آپ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ پھر بتاتے ہیں تمہیں. اس نے کہا بھائی میں تو چل نہیں سکتا، پھر مجھے اٹھا لو. تو ان کے ساتھ ایک جو دوسرا سیول میں بندہ تھا پولیس والے کا، تو اس نے کہا کہ چلو اس کو چھوڑو اور دوسری طرف چلتے ہیں. پھر وہ دوسرے کمرے میں گئے ہیں. وہاں جو میرا بھائی ہے درمیان والا میرے سے جو چھوٹا ہے، وہ اپنے کمرے میں اپنی مسز کے ساتھ سویا ہوا تھا، دو اس کی چھوٹی بچیاں ہیں، اس کے کمرے میں انٹر ہوئے ہیں. اور انٹر ہو کے جو ہے اس کو کہتے ہیں چلو بھائی چلو ہمارے ساتھ. اور وہ کھڑا ہو گیا. پھر ظاہر ہے اتنے لوگ تھے اور اچانک سے سارے پریشان ہو گئے کہ یہ کیا سین ہوا ہے. اس کے بعد وہ تیسرے کمرے میں گئے ہیں. وہاں پہ میرے والد تھے، جو میری والدہ اور والد کا کمرہ، لیکن والدہ تو چونکہ باہر سو رہی تھیں تو والد تھے اندر. اور میری ہمشیرہ آئی ہوئی تھی، وہ بھی تھی اندر، ان کی بچے تھے ساتھ، تو وہ بھی وہ اندر ہی تھے. تو والد صاحب پہ بھی جا کے انہوں نے پستول تان لی اور کہا کہ بابا جی اٹھیں اور چلیں ہمارے ساتھ. تو انہوں نے کیا ہوا کیا، تو والد کے بھی ذہن میں وہی کوشچن تھا جو پہلے والدہ نے کیا کہ شاید وہ مرڈر اور اس چکر میں آئے ہیں. تو والد نے پوچھا کہ بھائی آپ اس سلسلے میں تو نہیں آئے؟ تو انہوں نے کہا نہیں نہیں ہم اس سلسلے میں نہیں آئے.
और फिर उसके बाद उन्होंने घर की तलाशी लेनी शुरू कर दी। छत पे दो कमरे हैं, उधर चले गए, वॉशरूम में, किचन में देखें, अलमारियां सारी खोल के देखी, और उसके बाद वहां पे राइफल पड़ी हुई थी एक लाइसेंस्ड, और उसको कहते हैं वाले साहब से पूछा कि ये जो है ये लाइसेंस्ड है? उन्होंने कहा जी लाइसेंस्ड है। और उन्होंने मैगजीन खोली और उसकी सारी गोलियां जो है वो निकाल के ले गए। और उसके बाद बंदूक थी एक, वो भी उन्होंने लाइसेंस देखा जी, ठीक है लाइसेंस, वो तो खैर वहीं पे उन्होंने छोड़ दी। और उसके बाद वाले साहब को कहते हैं कि आपके पास 3 घंटे हैं, और जो आपका बेटा डॉक्टर है वहां पे उसको कहें कि इंसान बन जाए, बंदे का पुत्र बन जाए, और अपनी जितनी भी ट्वीट्स उसने की हुई है पिछले 1 वीक की वो सारी डिलीट कर दे, हम आपको 3 घंटे दे रहे हैं। तो पहले वो वाला साहब को पहले तो साहब को उन्होंने बाहर निकाला, लेकिन मेरे घर वालों ने कोई रेजिस्टेंस नहीं दिखाई। उसकी वजह से ये कम से कम ये हुआ कि अंदर उन्होंने कोई तोड़ फोड़ नहीं की, और जैसे जैसे वो कहते गए उसी तरह घर वाले करते गए। गुजारे इतने ज्यादा अफराद थे और अचानक से ये सारा कुछ हुआ, रात के 2 बज रहे तो सारे परेशान हो गए कि क्या हुआ। उसके बाद वालद को सॉरी उससे पहले उन्होंने सारे फोन लिए जितने भी मोबाइल फोन थे घर में, जिस जिसका वो सारे ले लिए, और छोटी सिस्टर जो है उनसे बदतमीजी की उन्होंने, और उससे उन्होंने फोन मांगा, उसने जाहिर इनकार किया होगा, तो बहरहाल वो छीना उससे फोन। उसको कहते हैं कोड बताओ, अपना पासवर्ड बताओ फोन का, उसने कहा कि मैं बताऊंगी तो नहीं लेकिन वैसे खोल के देते, तो उसने खोल के दे दिया क्योंकि ऐसा तो उसमें कुछ था नहीं। और फिर वाले साहब को हाथ से पकड़ा और भाई कोट लेके जो है वो चले गए बाहर की तरफ। तो वालदा मेरी जो है वो पीछे गई और उन्होंने जाके उसको यही कहा कि ये पाकिस्तान है और ये हमारे मुहाफ़िज़ हैं और पाकिस्तान का अल्लाह हाफ़िज़ है। उसके बाद वो गेट उन्होंने बंद कर दिया, फिर उन्होंने वालद को और भाई को जब वो गाड़ी में डाल दिया, थोड़ी देर आगे गए और आगे जाके वालद को छोड़ दिया उन्होंने। उसको कहता चाचा जी तुसी जाओ, और बाइक को लेके जो चले गए, बाइक को फिर वो बाइक बताता है कि मुझे उन्होंने पहले काला कपड़ा डाला है मेरे चेहरे के ऊपर, और पट्टी पहले बांध दी है फिर कपड़ा डाला है, और हाथ मेरे जो हथकड़ी में बांध दिए हैं, और निकलते हैं जो ही गांव की हदूद से और निकलते हैं मुझे मारना शुरू कर दिया। सो एक ड्राइवर था, एक बंदा आगे बैठा हुआ था, दो इसके साथ पीछे बैठे हुए थे, और वो मारते गए हैं उसको। और मारने के मेरे ख्याल से ये जब इन्होंने उसको किडनैप किया उससे के तकरीबन 20-25 मिनट बाद उन्होंने भाई के नंबर से मुझे कॉल किए और व्हाट्सएप से और स्पीकर पे था, तो जा रहे भाई को मारा उसने, भाई ने मुझे कहा कि इनको जो है वो ट्विटर का पासवर्ड दे दे, वो एक ही मुतालबा था कि ट्विटर का पासवर्ड दो। मैंने कहा भी ट्विटर का पासवर्ड तो दे दूंगा मैं, लेकिन मुझे आप बताएं तो सही आप कौन लोग हैं, कौन कोई मेरे साथ से कोई बंदा जो है वो बात तो करे। नो बडी टॉक टू मी, और बस वो भाई से ही बात करवाते रहे, खुद नहीं से पीछे से बोलते। उसको मारते गए और वो बार बार वो एक ही कह ये मुझे मार देंगे और ये मुझे बड़ा मार रहे हैं तो मुझे पासवर्ड दे दें, इनको बता दें इनको पासवर्ड। मैंने कहा भाई पासवर्ड तो मैं बता ही दूंगा लेकिन कम से कम देर शुड बी समवन के जिससे मैं बात कर सकूं, इशू क्या है? मतलब मेरा अगर आप ट्विटर अकाउंट देखें तो मैं ना कोई गालम गलोच उस तरह से तो करता नहीं हूँ, मैं तो एक खबर देने के स्टाइल में बात करता हूँ, तो अपनी खबर देता हूँ, आई डोंट नो कि किस चीज़ से ऑफेंड हुए हैं ये लोग। तो बहरहाल उसको वो भाई बताता कि तकरीबन गांव से हमको 3-4 किलोमीटर जा रहा है, अंदाजा तो हो जाता कितनी दूर आ गए, तो हमारा इलाका है हम देखते हैं उसको। तो गुजरा वाला जो कैंट है वो हमारे गांव से तकरीबन कोई उसकी 25-26 किलोमीटर मुसाफत है। तो वो कहता कि थोड़ा सा आगे जाके गाड़ी रुकी है, और उन्होंने मुझे एक गाड़ी से निकाल के दूसरी गाड़ी में शिफ्ट किया, और वहां से निकाल के फिर थोड़ा सा उस गाड़ी में जिसमें शिफ्ट किया उसमें भी बंदे बैठे हैं, उन्होंने फिर मारना शुरू कर दिया, फिर काफी गालियां गुलियां देते रहे, हर 10 मिनट बाद मुझे कॉल करते थे और पीछे से उसको मारते थे, वो मुझे यही कहता था भाई ये मुझे मार रहे हैं और मुझे मार देंगे और आप इनको पासवर्ड दे दें। एक ने उसको जो है वो मारा है गालबन मुक्का मारा है, उसके जो नाक की हड्डी है वो फ्रैक्चर हुई, और एक ने उसको दूसरी तरफ से जो है वो थप्पड़ मारा, तो वो ये जो उसका कान है लेफ्ट वाला वो कह रहा है कि अब वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा, और वो कहता थोड़ा सा मजीद आगे गए हैं, मेरे से तो वो बात ओवर द फोन कर ही रहे थे लेकिन वो बाइक के थ्रू करते थे, खुद बात नहीं थे करते, तो एक ही मुतालबा था पासवर्ड दे दो पासवर्ड दे दो। मैंने कहा अच्छा देखता हूँ देता हूँ पासवर्ड, सोचता हूँ इसके ऊपर। तो गुजार है वो आपके बहुत सारे कॉन्टेक्ट होते हैं अंदर, आप लोगों से बात करते हैं, आप हर बंदे को एक्सपोज तो नहीं कर सकते, वो मेरा एक भाई है, यहाँ मेरे साथ हजारों लोग जुड़े हैं और मैं सबको एक्सपोज कर दूं कि मेरी बात किससे होती है क्या होती है, तो वो तब तक तो खैर मैंने नहीं दिया उनको पासवर्ड। फिर वो उसको कहता कि फिर उन्हें तीसरी दफा गाड़ी चेंज की है,
और तीसरी गाड़ी में जब डाला तो फिर मुझे वो लेके कैंट में चले गए। तो मुझे आइडिया था कैंट में इसलिए क्योंकि जाहिर है हम वो सारा इलाका देखा हुआ हमारा। तो कहते चार बंदे थे और सफेद शलवार कमीज पहनी हुई और खेड़ी जूती उन्होंने वो पहनी हुई थी, कप्तान चप्पल जो है। और फिर मुझे उतार के फिर मेरी आंखों से थोड़ी देर के लिए पट्टी उतारी है, फिर बंद कर दी। उसके बाद मेरे कपड़े उतार दिए उन्होंने। कपड़े उतारने के बाद वो जो छितर होता थाने वाला, कहता उस तरह के इनके पास वो छितर से, वो तो जब मुझे पड़ा आइडिया हुआ, एक मेरे राइट साइड पर खड़ा हो गया और एक मेरी लेफ्ट साइड पर खड़ा हो गया। एक उधर से मारता था और एक उधर से मारता था। साथ उन्होंने फोन ऑन किया हुआ था और मुझे व्हाट्सएप पे जो है वो बार बार कहते थे कि पासवर्ड, ट्विटर का पासवर्ड चाहिए। और मैं कहता था कम से कम आगे से कोई बंदा बोल ले तो सही ना, भाई को कहते हैं हमें पासवर्ड चाहिए। और भाई ने दरमियान में एक दो दफा जो है वो, जाहिर है जब उसको इतना ब्रूटली मार रहे थे तो वो मुझे कह रहा भाई ये मुझे मार देंगे, आप इनको पासवर्ड दे दें। तो मैंने कहा अच्छा पासवर्ड तो देखेंगे। इतनी देर में एक उनमें से बंदा बोला कि इसकी चमड़ी उतार दो, डॉक्टर खुद ही अपनी चमड़ी लगा लेगा अपने भाई को। फिर मुझे उसमें बात पर थोड़ा सा गुस्सा आया, मैंने भी आगे से उनको दो सुनाई। मैंने कहा भाई चमड़ी तो आप इसकी उतार देंगे, मैं चमड़ी तो नहीं लगवा लूंगा, लेकिन हालात जो है वाकयात है वो सारी उम्र इसी तरह तो नहीं रहेंगे, चीजें चेंज भी होंगी और मेरे पास सीसीटीवी भी है आपकी, और उसके बाद जो कुछ आपने किया वो सारा रिकॉर्डिंग में मौजूद है, देन आई टॉक टू लॉयर। और मैंने कहा सुबह मैं कोर्ट में जो है वो पिटिशन फाइल करूंगा। उसके बाद उन्होंने फिर फोन बंद कर दिया। फिर मेरे से उन्होंने कोई तकरीबन आधा घंटा बात नहीं की। इस दौरान भाई बताता है कि उसके बाद उन्होंने मुझे जो है वो मेरी कमर पे तीन छितर मारे और फिर पानी फेंका मेरे ऊपर, पानी फेंक के दो और मुझे छितर मारे उन्होंने, फिर करंट लगाया मुझे। और करंट लगाने के बाद वो कहता है फिर वो जो होता है ना प्लकर जिसे आप बाल उखाड़ते हैं, वो कहता है मेरी टांगों से जो है ना वो बाल उखाड़ते रहे, एक एक बाल पकड़ के उतारते थे, जाहिर है वो फिर उससे दर्द होती है आपको। और कहते उसके बाद फिर मुझे 2x3 का एक छोटा सा वो लोहे का बना हुआ था कमरा सा, जो भी उसमें फेंक दिया, वो ना मैं खड़ा हो सकता था ना बैठ सकता था। एक पानी की बोतल दी उन्होंने मुझे, उन्होंने कहा यही है इसी से गुजारा करो। और कहता मैंने उनको कहा कि मैंने नमाज पढ़नी हो, कहते नमाज भी पढ़ाते हैं तुम्हें। और फिर मुझे फोन किया कभी तो पासवर्ड दे दो, और फिर वो उस ऑफिसर ने जो है वो खुद मेरे से बात की भाई पासवर्ड दे दो। मैंने कहा जी पासवर्ड तो नहीं आपको मिल सकता। फिर इस दौरान उन्होंने मुझे एक पिक्चर भेजी जो वन टाइम ओपन होती है व्हाट्सएप पे, और सेटिंग उसकी लगा के वो ब्लड था उसके ऊपर, वो कट लगा हुआ था स्किन के ऊपर ना, तो मैंने उस पर कोई कमेंट नहीं किया उनको। फिर एक और पिक्चर भेजी उन्होंने मुझे, ब्लड इसी तरह सेम उसी तरह की थी, मैंने उस पर भी उनको कोई रिस्पॉन्स नहीं किया। और फिर दोबारा उन्होंने मुझे कॉल किया, फिर जब दोबारा उन्होंने मुझे कॉल किया तो फिर भाई को उन्होंने मजीद वो मारा, और फिर भाई मुझे यही कि पासवर्ड पासवर्ड दे दें पासवर्ड दे दें। क्योंकि पाकिस्तान में उस वक्त तकरीबन समझ लें उस वक्त जब ये सारा इंसिडेंट हो गया और उसको कैंट में ले गया, मेरा ख्याल है कोई 5-1 का टाइम सुबह मॉर्निंग का हो गया वो, 3 घंटे तो उस पर तशद्दद करते रहे, ये तो फॉर श्योर है। क्योंकि ऑन एंड ऑफ मेरे साथ वो ट्विटर पे जो है वो, उस पर सॉरी ट्विटर कह रहा हूँ, व्हाट्सएप के ऊपर स्पीकर पे थे। उसके बाद फिर खैर मैंने भी सम हाउ आई ट्राई टू कनेक्टेड विद डिफरेंट सोर्सेज, किसी को मैंने कहा। और उसके बाद फिर उन्होंने मुझे कहा अच्छा आप अपनी ईमेल का पासवर्ड दे दें, ईमेल दे दें। मैंने कहा ईमेल का पासवर्ड आपको मैं कैसे दे दूं, मेरी वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में लगी हुई है, मेरी वो एक पर्सनल ईमेल है, उसके ऊपर मेरा इतने सालों का डाटा है, वो मैं आपको कैसे दे दूं, वो नहीं पॉसिबल है। वो कहता अगर वो पॉसिबल नहीं है तो फिर ये आपका भाई भी आज नहीं बचता। मैंने कहा अभी मार दें इसको। अच्छा वो जब मैंने ये कहा उसके बाद मेरे से उन्होंने कॉन्टेक्ट बंद किया और फिर वालद साहब को कॉल किया। तो उसको कहते हैं वालद साहब को कहते हैं कि भाई अपने बेटे को समझाएं कि अंडा वाले को वो हमें पासवर्ड दे दे वरना हम इसको मार देंगे। और हमने उसको कहा इसको मार देंगे तो वो आगे से कहता मार दें। तो वाले साहब मेरे कहते हैं कि आपने हमें 3 घंटे दिए थे, तो 3 घंटे में हम उसे बात करते हैं, तो इतनी देर बाद अगर आप नहीं देते तो फिर हम देखेंगे हमने क्या करना। तो आपने फौरन ही जाकर उसको मारना शुरू कर दिया, तो उसने तो वो एक उस माने में आपको कहा कि मार दें, उसके माने को ये तो नहीं है कि आप एक्चुअली उसको मार दें, वो तो जैसे वो एक महावरतन कह देता बंदा कभी ठीक है फिर जो मर्जी कर लो, फिर ऐसे की कर सकते हैं। सो दैट्स व्हाट हैपेंड एक्चुअली। और फिर उसके बाद मुझे कहते हैं कि अच्छा आप ऐसा करें कि ये चीजें छोड़ें, एक वीडियो बयान बना के अपोलॉजी का दे दें। मैंने कहा मुझे सबसे पहले आप ये बताएं आपने ये सारा कुछ जो किया है वो किस वजह से किया,
एक तो होता है ना कि आपको समझ हो मैंने किसी को गाली दिया, किसी की शान में गुस्ताही कर दिया, किसी को मेरी बात बुरी लगी है। आप मेरा पूरा ट्विटर अकाउंट देखें तो मैं, मेरा तो वो सिर्फ सिलसिला ही खबरें देने का होता है कि मैं वहां पे खबरें दे रहा हूँ कि ये होने जा रहा है, ये होने जा रहा है। जाहिर है अपने शोर से। तो फिर मेरे से उन्होंने दो क्वेश्चन किए। क्वेश्चन नंबर वन था कि हाँ, उससे पहले मैंने वो वीडियो उनको भेज दी, 10-1 सेकंड की, 12 सेकंड की थी, कि जी मैं माजरा चाहता हूँ जो भी मैंने ट्वीट किया, मुझे ये नहीं था आइडिया का। किस पे मैंने ये कह दिया कि जो भी मैंने ट्वीट किया। और फिर मुझे कहते हैं कि वो आपने एक शादी की खबर ब्रेक की थी। मैंने कहा जी दैट्स ऑल ओवर द सोशल मीडिया, मैंने वो थोड़ी ब्रेक की है, तो लोगों ने तो शादी के कार्ड भी इवन लगाए हुए हैं। तो कहते नहीं, वो सबसे पहले तुमने दी थी 10-12 दिन पहले। मैंने कहा भी जाहिर है लोग कनेक्ट होते हैं, खबर मिली जाती, शादी ही होने वाली है, कौन सी कोई उसमें कोई ऐसी कोई बात थी। फिर काजी फायजी साहब के वाले से क्वेश्चन किया उन्होंने मेरे से कि काजी फायजी साहब के वाले से तुमने एक खबर दी थी। मैंने कहा जी काजी फायजी साहब के वाले से मैंने बहुत सारी बातें की हैं, 20 स्पेसिफिक, आप किसकी बात कर रहे हैं। तो फिर कहते नहीं उसको छोड़ो, उसको दफा करो। और फिर मुझे उन्होंने कहा कि ठीक है, उसके बाद टोन उसकी ना काफी बेहतर होगी। मुझे कहता है कि अच्छा ये यार देखो, आप लोग पढ़े लिखे लोगों क्रिटिसिज्म करो, हम मना नहीं करते आपको क्रिटिसिज्म पे, लेकिन किसी के साथ पर्सनल ना हो। मैंने कहा मुझे ये बताया मैं पर्सनल हुआ किसके साथ। बहरहाल वो ये मुझे उसने नहीं बताया मैं किसके साथ पर्सनल हुआ, लेकिन उसके क्वेश्चन से लगा कि शायद कहीं पे मैं कोई पर्सनल, उनको ये बात पर्सनल लगी कि मैंने कोई खबर ब्रेक किया कि शादी की, तो शायद वो उनको पर्सनल और नागवार गुजरी है। ये मेरा एक आइडिया, मतलब अंदाजा है, आई डोंट नो एग्जैक्टली। ऐड कर देते हैं, ये शादी का जो एक कार्ड सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रहा है, सत्तूर साहब ने भी उसके ऊपर ब्लॉक किया है। जो DGISI साहब है, नदीम अंजुम साहब, उनके बेटे की शादी तहरीक इंसाफ के किसी MPA के साथ, वो उसी कार्ड के हवाले से। जी, उसी कार्ड के हवाले से तो वो कह रहे थे कि वो शादी की खबर जो है वो तुमने 12-15 दिन पहले एक ट्वीट की थी, तो तुमने पहले ब्रेक की थी। मैंने कहा भाई वो शादी ही हो रही थी, तो खुशी का मौका के सारों, मतलब जाहिर है शादी हो रही है और एक घर बस रहा, तो उसमें कौन सी ऐसी बात है। बहरहाल आप कहते हैं ये पर्सनल चीजें जो है ना, ये आना आप डिस्कस करें। मैंने कहा जी ठीक है ओके। फिर मुझे कहते हैं कि पिछले 1 हफ्ते की सारी ट्वीट्स डिलीट कर दो। मैंने कहा जी सिर्फ 1 हफ्ते की? कहते हैं सिर्फ 1 हफ्ते की। फिर मैंने 1 हफ्ते की जो है ट्वीट्स डिलीट कर दी, और अकाउंट को मेरे को वो एक्सेस नहीं कर सके किसी भी तरीके से, कोशिश उन्होंने बड़ी की है। और उसके बाद फिर भाई ने कहा मैंने नमाज पढ़नी है, और नमाज पढ़ने के लिए उसको निकाला है, उसने नमाज पढ़ लिया, तो फिर उसको लटा दिया उन्होंने। और लटाने के बाद फिर उसको, मेरे हाथ कह रहा था 1 या 2 ही उन्होंने वो मारे हैं, और उसके बाद फिर बिठा दिया मुझे। और करीब मगरब और इशा के दरमियान में उन्होंने मुझे CIA के हवाले कर दिया। वो पुलिस को बुला के और CIA पे ले, क्योंकि जब पुलिस घर में आई थी तब भी जो उसको हैंडकफ किया था वो भी CIA ने किया था, और वो आपको पता ही है कि फिर वहां से गाड़ियां जो बदलने का सिलसिला हुआ, दैट्स मींस के वहां से आप वो ले गए टॉर्चर सेल में, वहां टॉर्चर किया जो वो मांगते रहे, और वो जो सारा सिलसिला था उसके बाद फिर वापस पुलिस के हवाले कर दिया। और फिर पुलिस से की कॉल आई तकरीबन कोई शाम रात को 10:45 बजे के करीब, बच्चा अपना आके ले ले। पुलिस ने कोई टॉर्चर नहीं किया समहो, और पुलिस ने, पुलिस का रवैया बेहतर था। और फिर ये वहां पे गए वालद साहब और साथ लॉयर और उस तरह से करके, तो जो सामान था लैपटॉप और फोन और ये वो वापस कर दिए उन्होंने, और एक दो तो तस्वीरें बनाई कि जी हम चीजें दे रहे हैं। तो भाई ने कहा जी कि मेरे जेब में 13,000 रुपया था, वो भी आपने लिया? वो कहते हैं जो हमें पहुंचा वो हमने आपको ऐसे ही दे दिया, और बस यही है हमारे पास। बाकी वो जो गोलियां शोलियां ले गए और वो सारी चीजें, वो तो खैर उन्होंने नहीं वापस की। सो दैट्स एक्चुअली व्हाट हैपेंड। और वो जब घर में आया तो आई इनिशियली थॉट के शायद मे बी जैसे वो मारते हैं तो कुछ, जैसे कुछ समटाइम फेक वो होता है ना कि आप ठीक है मेज पे मारा, तो उस तरह से करके, तो मुझे ब्रुटैलिटी का उतना अंदाजा नहीं था। समटाइम वो बंदे को कह देते हैं कि भाई ठीक है तो शोर ज्यादा करो। वो जब घर आया तो फिर मैंने उससे पूछा, तो कहता मैंने घर में तो खैर नहीं बताया खवातीन को, जाहिर है वो फिर थोड़ा सा माओ को होता है कि ये क्या हुआ है। तो फिर उसने मुझे पिक्चर्स भेजी, फिर उसने मुझे ये सारी बात बताई कि ये एक्चुअली जो आप मेरी आवाजें सुनते रहे हैं जो मारते रहे हैं मुझे, वो एक्चुअली थी। तो वो फिर सारी कमर उसकी जो है वो सारी तबाह हुई पड़ी थी, और फिर नीचे भी जाहिर है उसके जितने भी अजाएं और करंट वगैरह लगाते रहे,
और नाक की हड्डी उसकी टूटी हुई कान से वो सुन नहीं पा रहा। अब मैंने उसका टाइम लिया डॉक्टर से, ENT से, और देखते हैं फिर आगे फर्दर वो क्या उसका होता है। और मेडिकल करवाने की कोशिश की है, उसका मेडिकल करवाएं, नो बडी इज रेडी टू डू दैट। जाहिर है पुलिस से डॉकेट मांगते हैं और पुलिस जो है वो कुछ भी करने को तैयार नहीं। भी कुछ जैसीम साहब, अल्फाज तो नहीं है, आप इसे कैसे कंक्लूड करेंगे? ये चीज आप कभी भूल सकेंगे? देखिए ये मैं आर्मी पब्लिक स्कूल का पढ़ा हूँ। पाकिस्तान का जो पहला आर्मी पब्लिक स्कूल है वो मेरे वालिद ने बनाया था, उसमें उसका उनका कंट्रीब्यूशन था। क्योंकि मेरे गांव से जो गुजरांवाला कैंट है वो 20-22 किलोमीटर है, लेकिन मेरे गांव से तकरीबन 7 किलोमीटर दरिया चिनाब के ऊपर वो है आर्मी की एक यूनिट है जिसको लेफ्टिनेंट कर्नल करता है। सो वहाँ पे एक वो मेजर जफर होते थे, वालद साहब ने उनके साथ मिल के जो है वो आइडिया फ्लोट किया कि यार आप लोग अपना एक एजुकेशन सिस्टम बनाएं और स्कूल बनाएं। तो वहाँ आर्मी का जो पहला APS है, आर्मी पब्लिक स्कूल, वो बना। उसके लिए फंडिंग काफी हद तक मेरे वालद ने दी और मैं उनके अवलिन स्टूडेंट्स में था। जो अब जब हम ग्रेड 3 में गए तो हमारी पहली क्लास थी, तो हम टोटल तकरीबन 14 बंदे 14 स्टूडेंट्स थे। एंड देन फिर वो जा रहा है, वो बड़ा अच्छा बन गया, फिर वो पूरा एक APS का सिस्टम बना। सो आर्मी के साथ तो हमारा जो है वो शुरू से मोहब्बत और वो सारी बातें चीजें रही हैं, लेकिन अभी जो चीजें हम देख रहे हैं आर्मी के हवाले से या सारी चीजों के हवाले से, मतलब इतनी आप समझ लें इतना इनसिक्योर फील करते हैं हम अपने आप को कि किसी टाइम पे भी कुछ हो सकता है। आपके घर सेफ नहीं है, समबडी इज इन्वेडिंग योर प्रिवेसी और आपके घर में आ रहे हैं सारे, और उसके बाद ये कुछ फिर छोटे बच्चे हैं वहां पे, उन पे एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट है फॉर लाइफ लॉन्ग। और फिर मेरे अंदर जो एक वो एक ना करदा चीज का गिल्ट भी है ना कि कल को मेरा भाई कहेगा यार तेरी वजह से मुझे जो है वो मारा उन्होंने और ये सारा कुछ किया, वो तो चले उसका उसकी ग्रेटनेस है कि उसने मेरे से कोई ऐसा जिक्र नहीं किया, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जिंदगी में बात तो आ जाती है। वो साइकोलॉजिकली बंदा एक जाहिर है वो डैमेज हो जाता है। और मोहब्बत की आप बात करें वो तो दैट्स गॉन फॉर एवर। अब आप कुछ भी कर लें, मैं हूं या मेरे पेरेंट्स हैं या मेरे सिबलिंग्स हैं या हमारे बच्चे जो हैं, वो आप कह चाह के भी आप वापस वो चीज नहीं डाल सकते जो आपने छीन लिया हमसे, एंड फॉर नो रीजंस। ना तो गद्दार हैं हम, ना मुल्क के साथ गद्दारी करते हैं। अगर यहाँ पे बैठ के लिखते हैं तो उसका टोटल पर्पज यही होता है कि जी मुल्क के लिए, बेहतरी के लिए आप कहें। क्योंकि जब हम यहाँ पे ओवरसीज जो है वो कंपैरिजन करते हैं वहां की चीजों का, दोनों मुल्कों का, तो हमें फिर दुख होता है कि ये चीजें जो की जा सकती है वो भी नहीं हम बेसिक करते। सो ह्यूमन राइट्स है नहीं है वहां पे, आप यू नेवर नो कि कौन कैसे किसी को उठा के जो है आप फर्क कर दें, और पूछने वाला कौन है। अब मैं देखे ना इस इंसिडेंट में कितनी दफा मैंने सोचा मैं कोर्ट में जाऊं, लेकिन कोर्ट क्या करती है हमारी, अब कोर्ट का जो स्टांस है वो ये है कि जी बंदा बरामद हो गया, द केस इज डिसमिस। हालांकि केस वहां से शुरू होना चाहिए, भाई क्यों अबडक्ट किया आपने उसको, उस पर क्वेश्चन करने चाहिए आपको कि ये प्रोसेस, ताकि एटलीस्ट कहीं पे कहीं ना कहीं पे तो ये चीज रुकनी चाहिए ना। अब अगर आप अपने ही सिक्योरिटी अदारों से जो है वो इनसिक्योर हो जाएंगे और उनसे खौफ खाने लगेंगे, तो फिर आप इंसाफ के लिए जस्टिस के लिए कहाँ जाएंगे। बहरहाल बाबर सत्तार साहब ने कोशिश की है, लेट्स सी किस तरफ जाती है। बहरहाल डॉक्टर साहब ख्याल रखिएगा अपना, हमारे पास अल्फाज नहीं है, मिनहसल कौम हमारे पास अल्फाज नहीं है, बट उम्मीद तो है इंशाल्लाह चीजें बेहतर होंगी। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए सर, थैंक यू। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत डोर पीके भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुजश्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कानून मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत डोर पीके की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवज के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाए? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है, और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है, या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है,
वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।